हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे फलोदी से 4 किलोमीटर दूरी पर स्थित खीचन गांव की, जहां पर विदेशी मेहमान साइबेरिया से उड़ कर के खीचन में प्रवासी पक्षी कुर्जा आ जाती हैं और वो अब यहां के मेहमान बन चुके हैं। और इसी के चलते हुए यहां पर बहुत से पर्यटन स्थल भी विकसित हो रहे हैं और ये एक दृश्य ऐसा है जहां पर लोग देखने के लिए आ रहे हैं। आप देख रहे हैं कृष्णा वॉइस यूट्यूब चैनल पर। और ये जो खीचन गांव है ये राजस्थान के जोधपुर डिस्ट्रिक्ट में फलोदी तहसील अब फलोदी ज़िला है वहीं पर स्थित है। आप सभी देख लीजिए यहाँ पर कितनी संख्या में कुर्जा आई है।